हेलो गाइस, ये हमने मुर्गी के गोटे लेके आए हैं और इसकी यखनी बना रहे हैं। इसमें बाद में चावल डालेंगे और बड़े मज़े से खाएंगे। तो ये भी एक सस्ती डिश है। ये 40 रुपये किलो मुर्गी के गोटे मिलते हैं। इसमें 1.5 किलो गोटे डालें मुर्गी के, उसको अच्छी तरह से पकाएं और उसकी यखनी बनाएं और साथ पिए यखनी, और बाद में इसमें चावल डाल के ये बड़ी अच्छी डिश बन जाएगी। बिरयानी, चावल वाली बिरयानी बन जाएगी। सर, ये भी एक सस्ती डिश तैयार हो रही है।